Today's topic is cables, and before this, last time we have studied analysis of beams and frames, in which we have studied how to draw and calculate the shear force and bending moment diagrams for beams and frames. And today we will study cables. Let us move towards the topic or contents of this lecture. So these are the contents of this lecture. So first of all, we will go through the introduction of cables. Then we will see how to analyze the cables when they are subjected to concentrated loads. Like concentrated load means those loads which are focused at one point, like point loads. And then we will analyze those frames, or sorry, cables, which are subjected to uniformly distributed loads, or UDL in short. So let us move towards the introduction of cables. So in my very first lecture, I have already told you that cables are the purely tension members. Like they only take tension, tensile forces, and tensile forces are passing through the axis of cables. And they are not capable of taking compressive forces. And they are used as to support suspension roofs and to support suspension bridges, trolley wheels, and so on, and such applications. I hope suspension roofs, suspension bridges, and trolley wheels ka idea hoga aap sabko. Trolley wheels mean ke aap isko resemble kar sakte hain, like cable cars and so on. And aur jab iska analysis, jab hum structures mein, yani ke civil engineering mein, jab hum cables ko consider karte hain, then we do not take the weight of cable into account. But when we use them as, you know, in antennas, in transmission lines, yani ke jo electricity ko pass karane ke kaam, us case mein hum cables ke weight ko jo hai wo consider karte hain. Like humne do cases ki baat ki ke cable when subjected to concentrated loads. Ab aap yahan pe dekh sakte hain ki hamare paas ye cable hai A, B, C and D. And similarly, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि B पे देखें P1 और C पे P2, दो loads, और ये concentrated loads हैं, यानी कि point A की जगह पे focused हैं, ठीक है? P1 and P2. And sorry, यहाँ पे Y B होना चाहिए और यहाँ पे Y C होना चाहिए. So just consider कि यानी कि आप understanding के लिए आप consider करें कि ये B point B है, तो यहाँ पे ये जो Y है vertical location, यानी कि vertical distance है, तो यहाँ पे आप consider करें कि ये Y B होगा, यानी कि B पे vertical जो distance है that is Y B, और B पे जो है Y D, ये theta है, और similarly A और B के दरमियान जो horizontal distance है that is L1, B और C के दरमियान जो horizontal distance है that is L2 and C3, C and D के दरमियान L3, so total length is L. Now अब इसका अगर हम इसको आप कह लें कि solve करने की तरफ लेके जाएं, मतलब इसको अगर हमारे पास case ऐसा हो कि जो जिस पे concentrated load हो, cable हो, तो उसको हम solve कैसे करेंगे? कि first of all हम उसके free body diagram बनाएंगे. तो free body हमें पता है कि यहाँ पे हमारे पास hinge है दोनों sides पे, तो यहाँ पे मतलब हिंज है, ठीक है, AX AY. तो इसको सॉल्व ऐसे करेंगे कि सबसे पहले एक हिंज को रिमूव किया, वहां पे दो रिएक्शंस लगाए, और दूसरी साइड पे हमने टेंसाइल फोर्स को कैलकुलेट किया, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पे ऑलरेडी टेंसाइल फोर्सेस हैं.
तो टी सी डी इसी तरह जब हम इस यहाँ पे टेंसाइल फोर्स निकालेंगे तो इधर दो फोर्सेस फोर्स लगा देंगे और यहाँ पे टी ए हो जाएगा, सॉरी टी बी ए हो जाएगा, ठीक है, या टी ए बी टेंसाइल फोर्स आ रही है, बाकी चीजें सेम है। अब अगर हमने टी ए टी सी डी अगर निकालना है, यानी कि इस पॉइंट पे अगर हमने टेंसाइल फोर्स निकालनी है, तो इस पॉइंट के अबाउट यानी कि मूवमेंट एट ए, एक ए के अबाउट अगर हम मूवमेंट कैलकुलेट करें तो हमारे पास टी सी डी आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमें पी वन भी पता है, पी टू भी पता है, वो गिवन हो गई ऑब्वियसली। तो यहाँ पे अगेन यहाँ पे एक जो हमने मेथड ऑफ जॉइंट्स वाला जो पढ़ा था ट्रसेज में, तो वो मेथड ऑफ जॉइंट्स वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूटिलाइज होगा। तो आप देखें यहाँ पे सी वाले पॉइंट पे हमारे पास एक ये मेंबर है सी डी टी सी डी, ठीक है, जो कि टेंसाइल फोर्स हमने निकालनी है। एक पी टू फोर्स है जो डाउनवर्ड लग रही है, सिमिलरली एक टी सी बी है जो कि ये वाला मेंबर है, ठीक है। बेसिकली ये एक ही केबल है बट यहाँ पे दो पॉइंट्स पे दो अलग अलग लोड्स लगे हुए, तो इसलिए हम इसको मतलब जस्ट लाइक ट्रसेज हम इसको कंसिडर डील कर रहे हैं, यहाँ पे अलग से मेंबर है, हालांकि ये एक ही थ्रू आउट एक ही जो है ना आप कह लें केबल है। तो ये एक टी सी बी है, तो सबसे हमने टी सी डी निकालना है, ठीक है। इसी तरह मतलब हम इस पॉइंट को कंसिडर करेंगे, देन हम पॉइंट बी पे आ जाएंगे, तो हमारे पास कंडीशंस कुछ इस तरह की होंगी कि बी सी और बी ए और सिमिलरली पी वन जो डाउनवर्ड लग रहा है, और फिर हम सिग्मा एफ एक्स इज इक्वल टू जीरो, सिग्मा एफ वाई इज इक्वल टू जीरो एंड सो ऑन, बाकी आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। सो लेट अस सॉल्व अ प्रॉब्लम, ठीक है। सो प्रॉब्लम में क्या कह रहा है कि हम हमारे पास ये एक जो आपके लिए केस है विच इज केबल सब्जेक्टेड टू कंसेंट्रेटेड और पॉइंट लोड, ठीक है, कंसेंट्रेटेड लोड। तो अब यहाँ पे देखें बी पे 3 kN डाउनवर्ड फोर्स है, सी पे 8 kN डाउनवर्ड फोर्स है, और इसी तरह डी और ए पॉइंट है हमारे पास वर्टिकल जो डिस्टेंस है डी से इस ए तक का जो इनके इसके एलिवेशन तक का या इस लेवल तक का जो वर्टिकल डिस्टेंस है दैट इज 2 m, और डी से इस सी तक का जो वर्टिकल डिस्टेंस है दैट इज 2 m अगेन, और इसी तरह सी से डी का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है 1.5, बी और सी के दरमियान 2 m डिस्टेंस है, और ए और बी के दरमियान भी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है 2 m, और ए और बी के दरमियान जो वर्टिकल डिस्टेंस है ये हमें नहीं पता और ये हमने कैलकुलेट करना है। सो डिटरमाइन द टेंशन ईच इन ईच सेगमेंट ऑफ द केबल। अब हम यहाँ पे मेंबर नहीं बल्कि सेगमेंट कहेंगे, ठीक है, तो हम केबल को सेपरेटली डील कर रहे हैं, इसको हम सेगमेंट कहेंगे, दिस इज नॉट अ मेंबर, ठीक है। And also determine h, ठीक है, जो के which is the vertical distance between a and b. तो अब अगर हम देखें कि a और b का vertical distance ये है, h हमने find out करना है, horizontal distance हमारे पास है, तो ये एक triangle यहाँ से बन रही है, ठीक है। So let us solve this problem. अब हमने सबसे पहला काम क्या किया, sports को हटाया, और यहाँ पे हमारे पास दो reactions आ जाएंगे, और यहाँ से हम मतलब let's say start करते हैं, ये दो ए एक्स और ए वाई आ गया, और यहाँ पे टी सी डी, ठीक है, टी सी डी आ गया। अब ये अगर आप नोट करें तो यहाँ पे 3, 4, 5 वाला फॉर्मूला लग रहा है, यानी कि यहाँ पे राइट ट्राइंगल बन रही है, राइट एंगल बन रही है। कैसे बन रही है, लेट मी शो यू। अगर आप देखें 3, 4, 5 वाला फॉर्मूला क्या कहता है कि ये 3 होगा, ये 4 होगा और ये 5 होगा। हमारे केस में क्या है कि आप यहाँ पे देखें कि ये वाला डिस्टेंस जो है ये 1.5 है, ठीक है, ये वाला जो है ये वर्टिकल डिस्टेंस 2 है। अब देखें दिस 1. अगर यहाँ पे 1.5 है तो यहाँ पे 2 है, मतलब वही 3 और 4 वाला कॉन्सेप्ट है कि 3 के हाफ है 1.5, ठीक है, इसी तरह 4 का हाफ है 2, ठीक है। तो इट मींस कि ये 3, 4, 5 वाला जो फार्मूला है वो उसको ओबे कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये भी हो सकता है कि 3 के बजाय 6 हो सकता है, 4 के बजाय 8 हो सकता है, तो 6, 8 और यहाँ पे 10, ठीक
ठीक है, मतलब थ्री के बजाय सिक्स भी हो सकता है, यहाँ पे एट भी हो सकता है, यहाँ पे टेन भी हो सकता है। तो अगेन हम इसको यही कहेंगे कि यहाँ पे 3 4 5 वाला फॉर्मूला, मतलब फॉर्मूला वही अप्लाई हो रहा है 3 4 5, जो कि मशहूर है, यानी कि उर्दू में देसी जबान में से कुलिया 3 4 5 कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे मतलब एक एंगल हमारे पास जो आप कह लें हम यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। सो लेट अस सॉल्व फॉर सी फर्स्ट। ठीक है, बट उससे पहले हम क्या करेंगे कि मूवमेंट एट ए पे हम मूवमेंट को जीरो कर देंगे। ठीक है, तो अब ए पे हमने मूवमेंट को कैलकुलेट करना है, तो ए पे कैसे मूवमेंट कैलकुलेट होगा? आपको पता है ऑलरेडी हमारे पास फोर्सेस हैं तीन, एक ये फोर्थ, दो और तीन, वो ये फोर्सेस हैं, और साथ में डिस्टेंसेस भी सारे जो गिवन है, वर्टिकल डिस्टेंस भी गिवन है, हॉरिजॉन्टल भी गिवन है। ठीक है, तो अब देखें कि सबसे पहला जो है टी सी डी, जो कि अननोन है, ठीक है, इसलिए इसको रेड लिखा हुआ है टी सी डी। अब यहाँ पे जो इंटरेस्टिंग चीज है वो ये है कि ए और बी के दरमियान जो लेवल हाइट या एलिवेशन का जो डिफरेंस है दैट इज 2 मीटर। अब यहाँ पे एंगल जो वो यूज कर रहा है, साइन थीटा किसके इक्वल होगा? साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज एंड कॉस थीटा इज इक्वल टू बेस बाय हाइपोटेन्यूज। सो बेस, तो अब देखें यहाँ पे इस एक्सिस तक पहुंचने के लिए वो उसने ना एक्स एक्सिस को यूज किया हुआ है, यानी कि टी सी डी इंटू कॉस थीटा। कॉस थीटा क्या है? कॉस थीटा इज 3/5, यानी कि बेस बाय बेस 3, और 5 क्या है? बाय हाइपोटेन्यूज। ठीक है, और इसी तरह 2 मीटर हमारा ये वर्टिकल डिस्टेंस है। ठीक है, ये एक एक्सिस इसमें मतलब ये वाला कंसिडर किया, प्लस अब साइन का कंपोनेंट आ जाएगा, ये कॉस का था अब साइन का। साइन क्या है कि परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर 4, हाइपोटेन्यूज 5। ठीक है, और इस केस में हमारे पास जो डिस्टेंस है ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस आएगा। कॉस के केस में हमारे पास वर्टिकल डिस्टेंस था, साइन के केस में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। अब देखिए यहाँ पे 1.5, 2 और 2, ये सारा 5.5 मीटर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है ये दो फोर्सेज हैं। ठीक है, अब ये दो फोर्सेस क्या कर रही हैं कि ये क्लॉकवाइज मूवमेंट इसमें प्रोड्यूस कर रही हैं, ये वाली एंटी क्लॉकवाइज कर रही थी। ठीक है, तो क्लॉकवाइज 3 × 2, ठीक है, 3 kN × 2 m, तो नेगेटिव। सिमिलरली 8 × 2 + 2 = 4, 8 × 2 + 2 = 4, ये भी एंटी क्लॉकवाइज है तो नेगेटिव। तो यहाँ से हमारे पास इजीली टी सी डी निकल आएगा विच इज 6.79 kN। ठीक है, तो टी सी डी आ गया। अब हम पॉइंट सी पे इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो जॉइंट सी पे आ गए हम। जॉइंट सी पे हमारे पास कितनी फोर्सेस थी? एक एक टी सी डी है जो कि अभी हमने कैलकुलेट कर ली है, एक 8 kN वाली डाउनवर्ड फोर्स है, और एक अननोन है जो कि सी बी। ये सिंपल वही कॉन्सेप्ट मेथड ऑफ जॉइंट्स वाला, टी सी बी, और साथ में एक उसका एंगल जो है वो अननोन है। यहाँ पे एंगल गिवन है, यहाँ पे एंगल की जरूरत ही नहीं है चूंकि दिस इज एग्जैक्टली परपेंडिकुलर, और इसी तरह यहाँ पे टी सी बी और साथ में इसका एंगल, ये दो चीजें अननोन है, मतलब थीटा। ठीक है, तो टी सी डी हमने अभी कैलकुलेट कर ली। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे? सिंपल सिग्मा एफ एक्स इज इक्वल टू 0, सिग्मा एफ वाई इज इक्वल टू 0 कर देंगे, तो हमारे पास आ जाएंगी मतलब दो इक्वेशन आ जाएंगी। सो लेट अस मूव सिग्मा एफ एक्स इज इक्वल टू 0। अब देखें एफ एक्स में हमारे पास दो फोर्सेज हैं, एक टी सी बी है और दूसरी टी सी डी है, क्योंकि ये वर्टिकल फोर्स है, प्योरली वर्टिकल है, और इसके साथ एंगल ओबियसली जो है साइन जो है वो कॉस जो है वो 90 होगा, तो कॉस 90 जो है एफ हॉरिजेंटल कंपोनेंट के साथ हमारा जो है वो एंगल कॉस होता है, और कॉस 90 जो है वो हमें पता है कि वो 0 का इक्वल है। तो देखें 6.79 और साथ में एंगल कितना होगा? 3/5, 3 बाय बेस बाय हाइपोटेन्यूज। ठीक है, कॉस 6 पॉइंट यानी कि ये दिस
प्लस दिस, ये साथ में एंगल आ गया। इसी तरह माइनस, अब ये प्लस था टुवर्ड्स एक्स एक्सिस था तो ये प्लस में आ गया, ये टुवर्ड्स नेगेटिव एक्स एक्सिस है तो ये नेगेटिव में आ जाएगा, माइनस टी सी बी कॉस थीटा बी सी, ठीक है, क्योंकि ये एक्स एक्सिस था तो एक्स एक्सिस के साथ हमें पता है कि कॉस थीटा होता है, यहाँ पे भी ये भी कॉस थीटा है 3/5 क्योंकि बेस पे हाइपोटेन्यूज, और यहाँ पे ये भी कॉस थीटा है, ठीक है, टी सी बी। अब ये दोनों अननोन है, इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब क्या करते हैं कि सिग्मा एफ वाई इक्वल टू जीरो करते हैं। अब हमें पता है कि अपवर्ड पॉजिटिव है, ठीक है, साइन साइन कन्वेंशन का हमें ऑलरेडी पता है। तो अब इस केस में हमारे पास एक ये वर्टिकल फोर्स है कि अब वाई एक्सिस, यानी कि जब हम वाई कंपोनेंट को जीरो करेंगे तो हम तीनों फोर्सेस को कंसिडर करेंगे। तो तीनों फोर्सेज में मतलब ये भी पहली फोर्स हमारी टी सी डी आ जाएगी, क्योंकि अगेन इसकी डायरेक्शन अपवर्ड है, तो 6.79 इंटू साइन वाला कंपोनेंट, साइन वाला, साइन क्या है कि परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर इज 4, हाइपोटेन्यूज इज 5, ठीक है। सिमिलरली एक हमारे पास ये वर्टिकल फोर्स है, दैट इज 8 kN डाउनवर्ड, ठीक है, तो ये नेगेटिव हो जाएगी। और अगेन हमारे पास जो अगली चीज है दैट इज टी सी बी, ठीक है, अब इसके साथ साइन का कंपोनेंट आ जाएगा, तो साइन का कंपोनेंट जब आएगा तो टी सी बी और साइन थीटा, ठीक है। अब हमारे पास दो आपके लिए साइमल्टेनियस इक्वेशंस आ गई हैं, और इन दो साइमल्टेनियस इक्वेशंस को जब हम सॉल्व करेंगे, यानी कि दो इक्वेशंस हैं, दो अननोन्स हैं, यानी कि एक टी सी बी दूसरा थीटा, ठीक है, कॉस और साइन को भूल जाए वो तो मतलब उसका इशू नहीं है, जब थीटा आ जाए तो कॉस और साइन खुद ही सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो दो अननोन्स दो इक्वेशंस, हम इजीली इनको सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको ये कॉम्प्लिकेटेड शो हो रहा होगा, चूंकि ये एक ही आप कह लें कि वैल्यू में है ही, दोनों जो है अननोन्स हैं, तो हम कैसे इसको सॉल्व करेंगे कि अब ये देखें, ये इसने सॉल्व किया हुआ है, लेकिन मैं इसको सॉल्व करने से मैं कोशिश करता हूँ हाथ से इसको यहाँ से आपको दिखा दूँ। तो लेट मी शो यू, अब यहाँ पे देखें हमारे पास इक्वेशंस हैं दो, ठीक है, तो ये जो सिग्मा एफ एक्स वाली जब इक्वेशंस को जब मैं सॉल्व करता हूँ, तो एफ एक्स वाली इक्वेशन में मेरे पास जब 6.79 इंटू 3/5 को जब मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये मेरे पास आ जाता है 4.074, ठीक है, और ये माइनस टी सी बी है, माइनस टी सी बी को जब मैं दूसरी साइड पर ले जाता हूँ तो ये प्लस हो जाता है, तो इक्वल टू टी सी बी और साथ में कॉस थीटा, ठीक है, बी सी साथ में आप लग कर चीजें कर लें। सिमिलरली जब मैं 6.79 को मल्टीप्लाई करवाता हूँ 4/5 माइनस 8 के साथ, ठीक है, अब फोर बाई फाइव के साथ जब मैं इसको मल्टीप्लाई करवाता हूँ और साथ में माइनस 8 भी है तो ये भी जब इसमें ऐड होगा तो ये हो जाएगा इसके इक्वल माइनस, सॉरी ये माइनस में हो जाएगा तो हम इसको दूसरी साइड पे ले जाते हैं, प्लस हो जाएगा, या इसको अंडू कर देते हैं, तो ये इसको सिंप्लीफाई जब मैं एफ वाई वाली इक्वेशन को जब सिंप्लीफाई करूँगा तो ये 2.2568 ये मेरे पास आ जाएगा, और दूसरी तरफ आ जाएगा टी सी बी साइन थीटा, ठीक है, साइन थीटा बी सी या सी बी ए की बात, ठीक है। अब आप सिंपली इसको क्या करें कि एक दूसरे के ऊपर इसको डिवाइड कर दें, क्योंकि साइमल्टेनियस इक्वेशंस आपके इनके साथ कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, ये हमारी इक्वेशन वन हो गई, ठीक है, ये हमारी इक्वेशन टू हो गई, ठीक है, तो आप इसको एक दूसरे पर डिवाइड कर दें, तो या आप कॉस बाय साइन पर डिवाइड कर लें, या आप यूं कर लें कि डिवाइडिंग इक्वेशन वन बाय टू, वन नीचे आ जाएगी टू ऊपर आ जाएगा, तो ये वन जब नीचे आ जाएगी तो ये साइन बाय कॉस वाली सिचुएशन बन जाएगी। अब अगर मैं इसको डिवाइड की सिचुएशन करता हूँ तो ये हो जाएगा टी सी बी और टी सी बी आपस में कैंसिल हो जाएगा। आप अगर इमेजिन करें, अब इसी सिनेरियो में अगर मैं कहता हूँ कि मैंने यानी कि 2/1 पे मैंने डिवाइड किया हुआ है, क्योंकि ऑलरेडी इक्वेशन जो है इसी फॉर्म में लिखी हुई है,
ये मेरे पास 4.074 डिवाइडेड बाय 2.568 को जब मैं डिवाइड करता हूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा 1.586, ठीक है। ये मेरे पास 1.586 आ गया। और दूसरी तरफ मेरे पास कॉस बाय साइन जो है वो साइन बाय कॉस जो है 10 होता है, तो कॉस बाय साइन उसका रिवर्स होता है, दैट इज कॉट कॉट थीटा भी आप इसको लिख सकते हैं, साथ में आप इसको 1/10 भी लिख सकते हैं, ठीक है। मैं इसको अंडू करके 1/10 लिखता हूँ, 1/10 थीटा, ठीक है। अब आप क्या करें कि सिंपल है, आप यूं करें कि टेन थीटा को इस साइड ले आएं, टेन थीटा को इधर ले आएं, ठीक है, और 1.586 जो है इसको नीचे ले आएं, ठीक है। तो टेन थीटा को आप इधर ले आएं तो ये हो जाएगा टेन थीटा इक्वल्स टू 1/1.586। अब चूंकि 1 छोटा है तो ये 0. something में आंसर आएगा, तो वो जो आंसर आया आप क्या करें फिर उसको थीटा इक्वल्स टू टेन इनवर्स ऑफ वो जो चीज आएगी इन आंसर, तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास थीटा बीसी जो है वो 32.3 डिग्रीज में आ जाएगा, ठीक है। सो दिस इज हाउ कि आप थीटा निकालेंगे। सिमिलरली आप थीटा की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे किसी भी एक इक्वेशन में, ठीक है, तो आपके पास टी सी बी की वैल्यू आ जाएगी। सो दिस इज हाउ यू विल सॉल्व दीज टू साइमल्टेनियस इक्वेशंस फॉर टी सी बी एंड थीटा। जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास थीटा आ जाएगा 32.3 डिग्रीज, एंड जब आप टी सी बी जब थीटा की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो आपके पास जो है वो टी सी बी 4.82 किलो न्यूटन आ जाएगा। Now coming towards next joint that is B, ठीक है। अब B पे हमारे पास ये सिचुएशन बन रही है कि टी बी सी बी जो अभी अभी हमने निकाला दैट इज 4.82, ठीक है, एंगल भी हमने कैलकुलेट कर लिया हुआ है 32.3, ठीक है, और अब लास्ट सिचुएशन है दैट इज टी बी ए। तो इसमें भी हमने और एक ये वर्टिकल फोर्स है हमारे पास और ये एक टी बी ए है, ठीक है, तो इसमें टी बी ए हमने निकालना है और थीटा जो है ये चीज निकालनी है, ठीक है, साथ में एंगल निकालना है। तो अगेन वही काम, सिग्मा एफ एक्स इज इक्वल टू जीरो, अब मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा इसको, आई होप आप सबको पता है इस चीज का, एंड देन सिग्मा एफ वाई इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। और जब अगेन इन दोनों साइमल्टेनियस इक्वेशंस को जब हम सॉल्व करेंगे उसी मेथड से जो मैं पीछे एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो आपके पास थीटा आ जाएगा 53.8 डिग्री और टी बी ए जो है वो आपके पास आएगा 6.9 किलोमीटर, ठीक है। सो दिस इज हाउ, मतलब आपने जो केबल थी उसके तीनों सेगमेंट्स में आपने क्या कर लिया, टेंसाइल फोर्सेस को कैलकुलेट कर लिया। अब जो अगला पार्ट है, अगला पार्ट क्या कह रहा है, अगला पार्ट कह रहा है कि एच निकालना है, मतलब आपने टी बी ए भी निकाल लिया, बी सी भी निकाल लिया और सी डी भी निकाल लिया, तो एच कैसे निकलेगा। तो लेट मी शो यू कि एच कैसे निकलेगा, ठीक है। तो एच निकालने के लिए मैं आपको यहाँ से जस्ट आइडिया दे देता हूँ कि एच कैसे निकला है। तो एच के लिए अगर आप कंसिडर करें तो आपके पास यहाँ पे एक ट्राइंगल बन रही है ये, जो कि वर्टिकल डिस्टेंस, यानी कि मैं अगर अलग से बनाऊँ तो इस तरह से ट्राइंगल बन रही है, ठीक है। दिस इज 2 मीटर, दिस इज एच विच इज अननोन, ठीक है, और बी ए जो है टेंशन हमें पता है, लेकिन हमें ये इसकी लेंथ चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो ये मतलब बेस है और हाइट है हमारे पास, ठीक है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो यहाँ से हम टेन थीटा आराम से निकाल सकते हैं। टेन किसके इक्वल होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो टेन
tan theta is equal to perpendicular by base, ठीक है, perpendicular h है हमारे पास और base जो है 2 है, तो हम क्या करेंगे कि चूंकि हमने h को निकालना है, h को निकालना है, तो ये 2 जो है tan theta के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये सिचुएशन बन जाएगी h is equal to 2 tan थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे एंगल क्या था, एंगल चूंकि हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया हुआ है, आगे अगर आप आगे जाएं, h is equal to 2 tan थीटा आपने याद रखना है, ठीक है, आगे चलते हैं, ये h is equal to 2 tan थीटा, एंगल हमने कैलकुलेट किया हुआ 53 डिग्री, तो 2 tan थीटा और साथ में tan 53 डिग्री, तो h is equal to 2.74 मीटर। सो दिस इज हाउ यू कॉल केबल्स व्हेन दे आर सब्जेक्टेड टू कंसंट्रेटेड लोड्स। नाउ वी हैव द सेकंड केस कि जिसमें केबल्स जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड लोड्स की, जिन केबल्स पे जब डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगाओ, सो दिस केस इज क्वाइट कॉम्प्लेक्स और इसमें आप जरा जो है वो केयरफुली आपने इसको देखना है। सो लेट अस सी, इसमें कुछ उन्होंने डेरिवेशंस किए हैं, हमने डेरिवेशंस को जस्ट अपने पर्पस के लिए यूज करना है, उनको याद नहीं करना, ना ही हमारा ये पर्पस है कि ये कैसे उन्होंने ड्रा की, ठीक है। तो जस्ट हमने केसेस को अंडरस्टैंड करना है और फिर डायरेक्ट प्रॉब्लम पे जाना है। तो अब ये देखें, वर्टिकल कंपोनेंट हमें पता है दिस इज वाई, और यहाँ पे ये केस बताया हुआ कि जो कि केबल है और इस पे डिस्ट्रीब्यूटेड लोड यूडीएल टाइप लगा हुआ है, ठीक है, और हमें पता है कि हम यूडीएल को फिर कन्वर्ट करते होते हैं पॉइंट लोड में, ठीक है, कैलकुलेशन के लिए। ये एक पॉइंट है जिसको हम टी नॉट कहते हैं और इसको हम टी कहते हैं, ठीक है, यानी कि मैक्सिमम वाला पॉइंट जहाँ से यानी कि केबल स्टार्ट हो रही है उसको हम टी नॉट कह देते हैं, जहाँ पे एंड हो रही है, या मैक्सिमम पीक पॉइंट जहाँ पे एलिवेशन है, ठीक है, या जहाँ पे यूडीएल जो है वो या डिस्ट्रीब्यूटेड लोड जो है वो मैक्सिमम है उसको हम टी कहते हैं, ठीक है। और ये इसके साथ एंगल बन रहा है, ये डब्ल्यू आ गया, तो ये वही सिचुएशन बना रहा है, डब्ल्यू डाउनवर्ड है, ठीक है। फिर इसी तरह आप देखें कि ये टी नॉट है, तो टी नॉट ये यहाँ से एक इधर आ जाएगा, ठीक है, टी नॉट, और साथ में ये टी जो है ये टी अपवर्ड जा रहा है इस तरह से, ये इस तरह से जा रहा है। अब ये जो थीटा बन रहा है, ये चीज, ये बेसिकली ये चीज, अब यहाँ पे एक सिनेरियो उन्होंने बना दिया ट्रायंगुलर, ठीक है, तो अब वो कह रहे हैं कि टी कॉस थीटा, ये वाला टी साथ में कॉस थीटा इज इक्वल टू टी नॉट, किसके इक्वल है, यानी कि टी कॉस थीटा जो है वो टी नॉट के इक्वल है, जो कि उन्होंने एफ एच के इक्वल कर दिया, और एफ एच को वो कह रहे हैं कि दिस इज अ कॉन्स्टेंट, ठीक है। और इसी तरह टी साइन थीटा जो है वो डब्ल्यू के इक्वल है, यानी कि टी साइन थीटा के साथ जब आप मल्टीप्लाई करेंगे वो डब्ल्यू हो जाएगा, कैसे, कि साइन थीटा में पता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज है, परपेंडिकुलर डब्ल्यू है और हाइपोटेन्यूज टी है, तो साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर, ये वही चीज़ है कि साइन थीटा और कॉस थीटा वाली वो जो है ये इक्वेशन है वो यूज की है। तो इस केस में जो है वो कॉस के केस में बेस बाय हाइपोटेन्यूज, बेस टी नॉट है, हाइपोटेन्यूज टी है, तो टी नॉट बाई टी हो गया डिवाइडेड बाई टी, जो इधर आके कॉस के साथ मल्टीप्लाई हो गया, सिमिलरली ये टी यहाँ पे डिवाइड हो रहा था तो उन्होंने डिवाइड कर दिया साइन के साथ, और उसको वो कह रहा है कि दैट इज डब्ल्यू, यानी कि डब्ल्यू निकाल लिया, डब्ल्यू किसके इक्वल है, टी साइन थीटा के इक्वल है, ठीक है। और इसी तरह फिर इसने इसको इस पर डेरिवेटिव लगा दिया, किस पे, डब्ल्यू बाय टी नॉट पे, और इसकी डेरिवेशन कर दी। और इसी तरह ये कैसे पैराबोलिक कर्व केबल है, ठीक है, विच इज सब्जेक्टेड टू लीनियर यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, ठीक है, लीनियर यूडीएल लगा हुआ है इस पे, और डब्ल्यू नॉट जो है वो हमें पता है कि फोर्स पर यूनिट एरिया होता है, ठीक है, तो यहाँ पे डिस्टेंस है, लेंथ है, ठीक है,
तो अब वहां पे यहाँ पे हमारे पास वही केसेस हैं कि टोटल लेंथ एल है, ठीक है, और ये टोटल हाइट है केबल की, वर्टिकल हाइट, और ये हम उसका एक छोटा सा सेगमेंट जो है ना एक्स के इक्वल जो है वो कंसिडर कर रहे हैं, जो कि हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये जो सेगमेंट है ये वाला, ये प्योरली जो है ना वर्टिकल सॉरी स्ट्रेट है। तो ये एक ऐसा सेगमेंट हम कंसिडर करें जो कि हम एज्यूम करेंगे दिस इज स्ट्रेट, ठीक है। तो हमें पता है कि यूडीएल को पॉइंट लोड में जब कन्वर्ट करें तो उसके लेंथ के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है, तो डब्ल्यू नॉट आ गया, उस डब्ल्यू नॉट आ गया यूडीएल का मैग्नीट्यूड, और लेंथ कितनी है इसकी एक्स, तो डब्ल्यू नॉट एक्स हो गया इसका, ये पॉइंट लोड में कन्वर्ट होगी, ठीक है, और ये एक्स बाई टू डिस्टेंस पे एक्ट करेगा, ठीक है, वो भी हमें पता है ऑलरेडी, और ये टी नॉट हो गया, ये टी हो गया, ये इसका एंगल हो गया, तो इसी तरह से एक हमारे पास ट्राइंगल बन जाएगी, जिसमें पिछली केस में हमारे पास था डब्ल्यू, यहाँ पे डब्ल्यू नॉट एक्स हो गया, ठीक है, इसी तरह ये टी नॉट हो गया, और ये जो हाइपोटेन्यूस वाला कंपोनेंट है वो हमारा टी हो जाएगा, ठीक है, साइन थीटा। तो अब वही इक्वेशन जो पीछे उसने टी साइन थीटा टी कॉस थीटा किया था और साथ में डेरिवेटिव लगा दिया, तो डी वाई बाई डी यानी कि टेन थीटा उसने लगा दिया, टेन थीटा इज इक्वल टू, टेन थीटा किसके इक्वल होता है कि पी एच परपेंडिकुलर बाय बेस, परपेंडिकुलर क्या है डब्ल्यू नॉट बाई डब्ल्यू नॉट एक्स, ये हमारा परपेंडिकुलर आ गया, बेस कितना है टी नॉट, ठीक है। अब वो इसको किसकी डेरिवेशन कर रहा है, सो हमें पता है कि डेरिवेशन जो इंटीग्रेशन है वो डेरिवेशन का रिवर्स है, ठीक है, जब हम इसको इंटीग्रेशन अप्लाई करेंगे तो ये डी बाई डी एक्स इंटीग्रेशन के साथ कैंसिल हो जाएगा, और आई होप ये सारी चीज़ें आप मुझसे बेहतर आती हैं, क्योंकि आप अभी भी एटलीस्ट मुझसे तो बाद में किया आपने एफ एस सी, ये बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, आपने मैकेनिक्स में भी पढ़े होंगे, और इसी तरह आपने क्या किया कि इसको आपने इंटीग्रेशन अप्लाई कर दी, साथ में डी एक्स आ जाएगा। आई होप आपको इन सारी चीज़ों को पता है, बेसिक मैथमेटिक्स है, और जब हमें पता है कि जब इंटीग्रेशन को हम जब इंटीग्रेशन करते हैं तो होता क्या है कि चूँकि हम इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो डब्ल्यू नॉट और टी टी नॉट ये जो है ये दोनों कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएंगे, तो जब हम एक्स को इंटीग्रेट कर रहे हैं तो हमें पता है कि ये एक्स है ना सिंपल, तो ये वाली सिचुएशन बनेगी, लेट मी शो यू, ये बनेगी y इज इक्वल टू w नॉट डिवाइडेड बाय t नॉट इंटीग्रेशन और x ऑफ dx, ठीक है, x ऑफ dx हो गया। अब आप क्या करेंगे कि x ऑफ dx को जब आप इसके इंटीग्रेशन करेंगे तो ये w नॉट और t नॉट तो अपनी जगह पे रहेगा क्योंकि ये कांस्टेंट है, और एक्स ऑफ डी एक्स यानी कि जब डेरिवेटिव का जो है वो कंपोनेंट अंदर मौजूद हो तो उस केस में क्या होता है कि एक्स का स्क्वायर यानी कि एक्स की पावर में एक ऐड हो जाएगा और उसी पावर के साथ आप इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा वाई इज इक्वल टू डब्ल्यू नॉट डिवाइडेड बाई टी नॉट पावर में एक ऐड एक्स स्क्वायर, और चूंकि पहले x था तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और इसी पावर के साथ आप इसको डिवाइड कर देंगे डिवाइड बाय 2, ठीक है, और प्लस एक c कांस्टेंट आ जाएगा या c1 कहेगा, ठीक है, तो c1 हम इसको 0 के इक्वल कर देते हैं, दिस इज इक्वल टू 0, ठीक है, तो c1 गया। अब हमारे पास रह गया वही ये वाली सिचुएशन, मतलब ये वाली सिचुएशन हमारे पास रहेगी कि w नॉट एक्स स्क्वायर और डिवाइडेड बाय 2t, ठीक है, c इसको उसने 0 के इक्वल कर दिया है, सो ओवर ऑल देखें ये c को 0 कर दिए, और यहां से रीअरेंज कर लिए कि t नॉट को इधर ले गए, y नीचे आ गया, t नॉट इक्वल w नॉट x के डिवाइड बाय 2y, ये हमारे पास आ गई एक इक्वेशन, और फिर वो कह रहे हैं कि एट x इज इक्वल टू l, जब x जो है वो l के इक्वल हो, t
टी जो है टी बी के इक्वल हो या टी मैक्सिमम के इक्वल हो, तो तब क्या होगा, तब ये वाली सिचुएशन बनेगी। जस्ट उसको रिप्लेस किया हुआ है कि टी जो है वो टी मैक्स के इक्वल है, ठीक है, टी नॉट अपनी जगह पे है और एक्स जो है यहाँ पे डब्ल्यू नॉट एक्स था और वो कह रहे हैं कि एक्स जब एल के इक्वल हो तो डब्ल्यू नॉट एल हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो उसी तरह उसी अकॉर्डिंगली फिर ये यहाँ पे इक्वेशन भी चेंज हो जाएगी, यानी कि एक्स की जगह एल आ जाएगा, ठीक है, और टी टी है ही नहीं इसमें वरना टी मैक्सिमम आ जाता, ठीक है। और साथ में अगर आपने टी मैक्सिमम को ये जो हॉरिजॉन्टल ये चीज़ ये निकालनी है तो आप क्या कर, हमें पता है पाइथागोरस थ्योरम लगा दिया यहाँ पे, ठीक है, टी नॉट का, यानी कि पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि हाइपोटेन्यूज का स्केयर इज इक्वल टू बेस का स्केयर प्लस और वर्टिकल कंपोनेंट जो है हाइट का स्केयर और इसका मतलब प्लस दूसरे इसका स्केयर। तो इसका स्केयर ख़त्म करने के लिए आपने स्केयर रूट लिया दोनों साइड पे, ये स्केयर से निकल गया और बाकी ये चीज़ बच गई आपके पास। आई होप ये पाइथागोरस थ्योरम सबको पता है। तो ये आपके पास एक चीज़ आ गई कि आपने अगर ये वाली टेंशन निकालनी है यहाँ पे इस पोर्शन इस पॉइंट पे तो आपके पास ये चीज़ ये सिनेरियो बनता है, ठीक है। और अब उन्होंने क्या किया कि एक छोटा सा एरिया कंपोनेंट को कंसिडर किया डेल्टा एक्स को और उसको वैसे ही ये सारा पीछे जो काम हमने किया उसके साथ डेल्टा एस को, ठीक है, तो ये वही चीज़ें उसने ट्रायंगल बना ली, वही फोर्स लगाया और वही इसको रिवेट किया और वो सारी इक्वेशन लगा के तो वो कह रहे हैं कि हमारे पास जो इक्वेशंस बनी है वो टेन थीटा में पता है डी वाई बाई डी एक्स और वो इंटीग्रेट किया वो जो भी किया इन सो ऑन, तो हमारे पास टी साइन थीटा डब्ल्यू नॉट एक्स के इक्वल आ गया, टी कॉस थीटा एफ एच के इक्वल आ गया, ठीक है। और ये हमारे पास जो फाइनल इक्वेशन है टेन थीटा इज इक्वल टू डब्ल्यू नॉट एक्स डिवाइडेड बाई एफ एच, ठीक है। सो इसकी डिटेल में हमें जाने की एस एच नहीं जरूरत। फिर वो कहते हैं परफॉर्मिंग अ सेकंड इंटीग्रेशन, मतलब इंटीग्रेशन उस पर अप्लाई की तो हमें हमने ये हम ये चीज़ अभी पीछे देख चुके हैं डब्ल्यू नॉट एक्स के डिवाइड बाई टू टी था तो यहाँ पे टी जो है एफ एच के इक्वल किया हुआ कॉन्स्टेंट, ठीक है। सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ पैराबोला, द कॉन्स्टेंट एफ एच मे बी ऑब्टेन्ड बाई यूजिंग द बाउंड्री कंडीशन वाई इज इक्वल टू एच एंड एक्स इज इक्वल टू एल। तो ये जो एफ एच है उसकी जगह जब आप इस बाउंड्री कंडीशन जब वाई की जगह मैक्सिमम हाइट अप्लाई करेंगे एक्स की जगह जब कंप्लीट लेंथ पर अप्लाई करेंगे तो आप एफ एच भी निकल आएगा। तो एफ एच को इसको जब जस्ट रीअरेंज किया वाई नीचे ले आया एफ एच उधर ले गया, ये वही चीज़ है जो पीछे हम देख चुके हैं, ठीक है, जस्ट एफ एच चेंज है। तो फाइनली इसने क्या किया कि ये जो ऊपर हमने कहा था कि एच की जगह आप वाई की जगह एच पुट कर दें, ठीक है, और एक्स एक्स की जगह एल पुट कर दें, बस ये आपकी यानी कि एक्स की जगह एल पुट किया आपने और वाई की जगह एच पुट किया तो आपके पास ये इक्वेशन जो है ये रीअरेंज हो गई 5-9। और अब उसने क्या किया कि वही पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किया तो एफ एच स्केयर प्लस डब्ल्यू नॉट एल स्केयर, ये वही चीज़ है जो पीछे हमारे पास आई थी, बाकी इसमें कुछ भी नहीं। हाँ जब टी मैक्सिमम, अच्छा यहाँ भी ये कह रहे हैं कि मैक्सिमम टेंशन द केबल ऑकर्स व्हेन थीटा इज मैक्सिमम, यानी कि जब थीटा मैक्सिमम होगा तो उस केस में मैक्सिमम जो है टेंशन जो है मैक्सिमम उस केस में होगी, ठीक है, जब थीटा मैक्सिमम होगा तब जाके जो है टेंशन जो है मैक्सिमम होगी। तो उसने क्या किया कि अगर हम वी कैन एक्सप्रेस टी मैक्स इन टर्म्स ऑफ डब्ल्यू नॉट, दैट इज डब्ल्यू नॉट की फॉर्म में हम टी मैक्स को भी डिनोट कर सकते हैं, तो वो फिर उसने इसको रीअरेंज करके तो ये इक्वेशन बना दी डब्ल्यू नॉट के फॉर्म में, ठीक है। तो लेट अस सॉल्व द प्रॉब्लम, जो पीछे हमने मेथड पढ़ा है वेरी फर्स्ट मेथड, तो उसी तरह से ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है। देखिए हमारे पास वर्टिकल कंपोनेंट जो है वो बी से ए तक का जो वर्टिकल कंपोनेंट है दैट इज 12 मीटर और इसी तरह बी से सी तक का जो वर्टिकल कंपोनेंट है दैट इज 6 मीटर और ए और सी के दरमियान जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है दैट इज 30 मीटर, ठीक है। सो द केबल शोन सपोर्ट्स अ गर्डर विच वेज 12 किलो न्यूटन पर मीटर,
determine the tension in the cable at points A, B and C. वो ये एक केबल है जिसने इस गर्डर को उठाया हुआ है, ठीक है, ये गर्डर को उठाया हुआ है और वो कह रहा है कि आपने ए बी और सी पॉइंट पे आपने क्या करना है, टेंशन निकालनी है कि केबल में कितनी टेंशन है। वही मेथड के सपोर्ट्स को हटाएं, यहाँ पे टी सी से स्टार्ट करेंगे, ये थीटा, ये टी ए हो गया हमारा, ठीक है, ये थीटा ए। अब ये एक पोर्शन है या सेगमेंट है, हम छोटे वाले सेगमेंट को पहले बी सी से कंसिडर करते हैं, और चूंकि हमें सारी लेंथ का तो पता है दिस इज 30 मीटर, बट ये नहीं पता कि बी से सी तक का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना है, तो लेट अस कंसिडर कि दिस इज एल डैश, ठीक है, एंड रिमेनिंग कितना हो जाएगा कि टोटल अगर 30 था, इसको हमने कितना कर दिया एल डैश, तो ये रिमेनिंग कितना रह जाएगा 30 माइनस एल डैश ऑब्वियसली, और इसको हम कहते हैं कि इससे इस तरफ अगर हम एल डैश में अगर हम किसी भी पॉइंट पे इसको कट करें या कंसिडर करें तो दैट वुड बी एक्स वन, दूसरी साइड पे अगर हम इसको कट करें तो दिस विल बी एक्स टू, कंप्लीट नहीं आधे में कहीं पे भी कट करें तो एक्स टू, इस तरफ एक्स वन इस तरफ एक्स टू। तो अभी हम एक्स वन वाला पोर्शन जो है या एल डैश राइट साइड वाला पोर्शन जो है उसको सॉल्व कर रहे हैं। मैक्सिमम डिस्टेंस जो है वो हाइट हमें पता है 6 मीटर, W नॉट जो है 12 किलो न्यूटन मीटर ये गिवन था, ठीक है, और टी सी सबसे पहले हमें निकालना है और ये साथ में एंगल, और इसी तरह ये टी नॉट वैसे ही ट्राइंगल बनेगी। और हाँ अच्छा, ये 12 ये जो W हमने पीछे ट्राइंगल में पढ़ा था जो पहली इसकी इलस्ट्रेशन हम सॉल्व कर रहे थे, तो उसमें ये था कि ये जो लोड है इसके साथ आप लेंथ को मल्टीप्लाई कर देते हैं, लोड कितना है ये आप फोर्स कितनी है हमारे पास, दैट इज 12 किलो न्यूटन मीटर, और लेंथ कितनी है दैट इज एल डैश, तो 12 L डैश हो जाएगा, यानी कि पीछे हमने पढ़ा था W नॉट L, तो यहाँ पे W नॉट के बजाय 12 है, L के बजाय L डैश है, तो W नॉट L डैश, तो 12 L डैश, ठीक है, तो ये T नॉट, ये टी सी अपवर्ड और डाउनवर्ड कितना आ जाएगा 12 L डैश, ठीक है, तो 12 X1, यानी कि वो कोई आप कह लें कि इसका सेंटर मिडिल पोर्शन कहीं एक जगह कंसीडर करता है, एल डैश को एक्स वन के इक्वल रख रहा है, ठीक है, तो 12 X1 ये कहीं पे सेंटर से इसको काट रहा है, ठीक है, इस वजह से अगर आप पूरी इसको कंसीडर करें तो फिर एक्स वन की जगह एल डैश आएगा, क्योंकि एल डैश जो है वो पूरी लेंथ को कंसीडर कर, लेकिन हम एक कुछ उसका सेगमेंट लिया हुआ है, तो ये थीटा आ गया, ये एक्स वन आ गया, ये टी नॉट, तो अब वही ये इक्वेशन पीछे हमने पढ़ी है, टेन थीटा इक्वल टू किसके इक्वल है, टेन थीटा मतलब परपेंडिकुलर बाय बेस, परपेंडिकुलर 12 X1, बेस क्या है हमारे पास टी नॉट, अगेन वही इस पर इंटीग्रेशन अप्लाई करेंगे, तो ये डेरिवेटिव ये वाला खत्म हो जाएगा, वाई वन रह जाएगा यहाँ पे, और 12 X1 डिवाइड बाई टी नॉट और डी एक्स वन के साथ, अब 12 बाई टी नॉट हमारे पास क्योंकि ये कॉन्स्टेंट है, हम एक्स वन के साथ इसको डेरिवेट करेंगे, तो ये हमारे पास वही चीज़ जो मैंने हाथ से सॉल्व करके दिखाई थी, तो यहाँ पे एक्स वन का स्केयर डिवाइड बाई टू आ जाएगा, ठीक है, और हाँ एक्स वन जो हमारा ये जो वर्टिकल हाइट है दिस इज 6, तो ये हमारा वाई है जनरली वाई, ठीक है, तो इस केस में वाई है, जब हम लेफ्ट वाला सेगमेंट सॉल्व वाई वन है, जब लेफ्ट वाला सेगमेंट सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये वाई टू हो जाएगा, तो अब ये वाई वन है, ठीक है, तो वाई वन कितने हमारे पास 6, तो 6 इज इक्वल टू और 0 से एल डैश हम इसको क्या कर रहे हैं, लिमिट्स भी अप्लाई कर रहे हैं, तो लिमिट्स अप्लाई करने से पहले हम इसको डेरिवेट इसके इंटीग्रेशन भी करेंगे, ठीक है, तो ये हमने इंटीग्रेशन की 12 X1 का स्केयर, ये वही इंटीग्रेशन हुई डिवाइड बाई टू, यानी कि एक्स वन स्केयर और टू जो है ये नया आया इंटीग्रेशन करने से, बाकी 12 बाई टी नॉट जो है वो वही सेम है, ठीक है, साथ में 0 से एल अब हम इसमें लिमिट्स अप्लाई करेंगे प्लस C1 कॉन्स्टेंट, तो कॉन्स्टेंट जो है वो 0 हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आप जब इसमें लिमिट्स अप्लाई करेंगे
तो ये आपके पास एक्स वन की जगह एल डैश आ जाएगा, यानी कि जहां जहां एक्स है वहां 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 आप पहले जीरो, यानी कि अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट होता है, लोअर लिमिट हमारे पास जीरो है, तो वो जीरो वो पूरा वो जो है ना कंपोनेंट जो रेशियो वो चीज खत्म हो जाएगा, सिर्फ अपर लिमिट हमारे पास रह जाएगी। सो 12 एक्स वन की जगह एल डैश आपने पुट किया, सो एल डैश स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू टी। अब आप इसको रीअरेंज करें तो ये मतलब टू इधर अगर आ जाए तो ये 12 हो जाएगा, तो ये 12 और ये 12 कैंसिल हो जाएगा, तो इसको जब रीअरेंज किया तो टी नॉट इज इक्वल टू एल डैश स्क्वायर, ये आपके पास इक्वेशन नंबर 1 आ गई। मतलब आपने लेफ्ट हैंड साइड को इस जो केबल की लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व किया तो आपके पास ये चीज आ गई, ठीक है, टी नॉट इज इक्वल टू एल डैश स्क्वायर, एक इक्वेशन साइमल्टेनियस इक्वेशन आ गई। सिमिलरली अब आप सॉरी अब ये आपने राइट साइड को सॉल्व किया, अब आप लेफ्ट हैंड साइड को जो फिगर का जो या केबल की जो लेफ्ट साइड है उसको सॉल्व करेंगे। सो लेफ्ट साइड क्या है, ये वाली चीज, ठीक है, वाई हमें गिवन है और डब्ल्यू नॉट भी गिवन है, ये वाली साइड जो है इसको हमने ज़ूम किया था, दिस इज 30 माइनस एल डैश, अगर दरमियान में से कहीं से इसको कंसिडर करेंगे तो एक्स टू हो जाएगा, ठीक है, और उसी तरह से ये हमारे पास टी नॉट इस तरफ हो जाएगा, ये टी हो जाएगा, और हमें पता है कि जो फोर्स है वो क्या होगी, मिड पॉइंट पे एक्ट करेगी, और फोर्स जो है लोड मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस, लोड कितना है या फोर्स कितनी है 12, डिस्टेंस कितना है 30 माइनस एल डैश, 12 इंटू 30 माइनस एल डैश, ये डब्ल्यू आ गया हमारे पास, ठीक है, और ये वर्टिकल कंपोनेंट आ गया टी टी ए। अब इसको वही वर्टिकल कंपोनेंट कितना है 12 एक्स टू, 12 ये टी नॉट और ये हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ठीक है, सो टी आते हैं जी, वही काम किया है, 12 10 थीटा इज इक्वल टू 12 एक्स टू डिवाइड बाई टी, वही परपेंडिकुलर बाय बेस, वही इंटीग्रेशन की, इंटीग्रेशन करके 12 है, अब वाई टू देखें हमारे पास 12 है, तो ये वाई टू की जगह हम यहाँ पे 12 लिख लेंगे, 12 और साथ में इंटीग्रेट किया इसको 0 टू 30 और साथ में लिमिट्स भी अप्लाई कर रहे हैं, ये पहले इंटीग्रेट किया, लिमिट हमारे पास क्या है, लोअर लिमिट क्या है 0, ठीक है, अपर लिमिट क्या है लेंथ की 30 माइनस एल डैश, 30 माइनस एल डैश इज अपर लिमिट, अब जहां जहां एक्स टू आ रहा है वहां पे 30 माइनस एल डैश आप अप्लाई करेंगे, आप लिखेंगे, ठीक है, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट कैंसिल हो जाएगी, वो चूंकि 0 है, ठीक है, वो सारे को 0 कर देगा, अपर लिमिट 30 माइनस एल डैश, यानी कि 12 इंटू 30 माइनस एल डैश का होल स्क्वायर, एल डैश का होल स्क्वायर और डिवाइड बाई टू टी, अब ये 12 और ये वाला 12 जो है ये कैंसिल हो जाएगा और 2t नॉट यहाँ पे रह जाएगा, ठीक है, यहाँ पे 1 रह गया और 2t नॉट इधर आ गया, या इसको ऐसे ही लिख लें, और एंड दिस इज इक्वेशन नंबर 2। अब इक्वेशन नंबर 1 में भी हमारे पास जो अननोन था वो एल डैश था और दूसरा अननोन था टी नॉट, इसी तरह इक्वेशन नंबर 2 में भी एल डैश और टी नॉट, ये जो दो अननोन है हमारे पास, तो इन दोनों को साइमल्टेनियस इक्वेशन है, आप सिंपली सॉल्व करें जिस तरह हम भी एफ एस सी में एक्स और वाई के लिए जो साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करते हैं, यहाँ पे भी आप सॉल्व करें तो आपके पास जो है वो साइमल्टेनियस इक्वेशन जो आपने सॉल्व किए हैं वो आ जाएंगे, ठीक है, ये आपके पास इक्वेशन नंबर 1 है, ये इक्वेशन नंबर 2 है, आप फ्रॉम 1 एंड 2 एल डैश आपके पास आ गया 12.43 मीटर एल डैश, ठीक है, और जो टी नॉट है वो आपके पास आ गया 154.5 किलोमीटर, ठीक है, अब टी नॉट जो है वो टी बी के इक्वल है, कैसे वो मैं अगर आपको बताऊं, चूंकि टी नॉट जो है वो मिनिमम टेंसाइल फोर्स है टी नॉट, और टी बी के इक्वल इसलिए किया गया चूंकि टी नॉट और टी बी जो है वो एक सेम पॉइंट पे है, टी बी जो है सबसे लोएस्ट पॉइंट है केबल का, ठीक है, अगर आप पीछे फिगर में जाएं, एक मिनट फिगर में अगर आप जाएं,
ये बी जो है, दिस बी इज द लोएस्ट पॉइंट ऑफ दिस केबल, और यहाँ पे जो टेंशन थी उसको हमने टी नॉट का नाम दिया हुआ था, दैट्स वाई टी नॉट इज इक्वल टू टी बी। ठीक है, तो एक साइड पे हमारे पास ये ट्रायंगल बनी थी, ठीक है, और दूसरी साइड पे हमारे पास ये ट्रायंगल बनी है। अब आते हैं जी वही पाइथागोरस थ्योरम जो मैंने आपको बताया था कि हमने एक्चुअली हमने कैलकुलेट करना था टेंशन इन ए सेगमेंट, सेगमेंट ए, और दूसरा हमने टेंशन इन सेगमेंट बी सी कैलकुलेट करना था। बी तो हमारे पास आ गया है, ठीक है, तो वही पाइथागोरस थ्योरम जो हमने पीछे देखा था, पाइथागोरस थ्योरम लगाया कि इन दोनों का स्केयर प्लस टी नॉट का स्केयर प्लस यानी कि बेस का स्केयर प्लस प्लस परपेंडिकुलर का स्केयर और साथ में उनका स्केयर रूट। तो ये टी नॉट और एल डैश हमें ऑलरेडी यहाँ से पता है, इनकी वैल्यू यहाँ पे एंटर करें और यहाँ से टी सी आपके पास आ जाएगा 214.75 किलोमीटर। सिमिलरली यहाँ पे आप टी ए और टी नॉट आपके पास हैं, ठीक है, सॉरी टी ए निकालना है और एल डैश और टी नॉट हैं, तो वही पाइथागोरस थ्योरम में अप्लाई करें तो ये आपके पास टी ए आ जाएगा 261.39 किलोमीटर। जब पीछे हमने एक बात पढ़ी थी कि जहाँ पे वाई मैक्सिमम होगा वहाँ पे टेंशन भी मैक्सिमम होगा, तो ये बात यहाँ पे ट्रू हो रही है। देखें वाई इस केस में मैक्सिमम था, जिस केस में था वाई आई थिंक 12 किलोमीटर सॉरी 12 मीटर था, तो वहाँ पे जो है टेंशन जो है वो मैक्सिमम है, यहाँ पे देखें आप टेंशन जो है वो मिनिमम, और जो पॉइंट सबसे नीचे था लोएस्ट एलिवेशन पे था वहाँ पे टेंशन जो है सबसे कम है। ठीक है, तो दिस इज हाउ यू सॉल्व केबल्स विद कंसंट्रेटेड लोड्स एंड विद यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड्स, एंड रिमेनिंग आपने इसकी जो प्रैक्टिस है वो चैप्टर 5 में है, एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज से आपने इसकी प्रैक्टिस कर ली है। सो दैट्स इट, आई होप आपको समझ आ गई होगी, अगर नहीं है तो यू कैन आस्क एनी टाइम एनी वेयर। थैंक यू।